अथवा जिनने मला दिखा तुम्हारे อถวายไม้ मला दिखा तुम्हारे อถวายไม้ मला दिखा तुम्हारे अथवा ये मांगूले मला दिखा तुम्हारे gel beş on yine gibi อถวายไม้ मला दिखा तुम्हारे อถวายไม้ मला दिखा तुम्हारे अथवा ये मांगूले मला दिखा तुम्हारे gel en gel mutlu อถวายไม้อถวายไม้ अथवा ये मांगूले ถวายไม้ถวายไม้ Yang nasi dia kimnya rupiah. अथवा जिनने मला दिखा तुम्हारे อถวายไม้ मला दिखा तुम्हारे อถวายไม้ मला दिखा तुम्हारे अथवा ये मांगूले मला दिखा तुम्हारे gel beş on yine gibi อถวายไม้ मला दिखा तुम्हारे อถวายไม้ मला दिखा तुम्हारे अथवा ये मांगूले मला दिखा तुम्हारे gel en gel mutlu ถวายไม้ถวายไม้ अथवा ये मांगूले ถวายไม้ถวายไม้ Yang nasi dia kimnya rupiah. ไม้ถวายไม้ถวายไม้ अथवा ये मांगूले मला दिखा तुम्हारे